সংখ্যালঘুদের জন্য দেদার বাজেট ঘোষণার আপত্তি বিজেপির কর্ণাটকের কংগ্রেসের বিরুদ্ধে বিজেপি বলেছে মুসলিম তোষণ হাত শিবিরের দখলে থাকা সবচেয়ে বড় রাজ্য কর্ণাটকের বাজেট নিয়ে রীতিমতো ফুঁসে উঠল বিজেপি গেরুয়া শিবিরের অভিযোগ সংখ্যালঘু তোষণ ছাড়া অন্য কোনো উদ্দেশ্য নেই এই বাজেটের কংগ্রেস সরকারের বাজেটকে হালাল বাজেট বলেও কটাক্ষ করেছে বিজেপি শুক্রবারে কর্ণাটক বিধানসভায় বাজেট পেশ করেছে মুখ্যমন্ত্রী সিদ্দারামাইয়া সে বাজেটে সংখ্যালঘুদের জন্য দেদার ঘোষণা করা হয়েছে স্রেফ সংখ্যালঘু উন্নয়ন খাতে এক হাজার কোটি টাকা বরাদ্দ করেছে সিদ্ধা এর মধ্যে একশো কোটি টাকা বরাদ্দ শুধু ওয়াকফ সম্পত্তি সংরক্ষণে যে ওয়াক আইন বদলে ফেলতে উদ্যত হয়েছে কেন্দ্রের মোদী সরকার সেই ওয়াক পোর্টকে বাড়তি অর্থ বরাদ্দ করেছে কংগ্রেসি মুখ্যমন্ত্রী এর বাইরে রাজ্যের উর্দু স্কুলগুলির জন্য বরাদ্দ করা হয়েছে একশো কোটি টাকা এবং সব রেজিস্টার্ড ইমামদের জন্য মাসিক ছ হাজার টাকা করে ভাতাও ঘোষণা করা হয়েছে কর্ণাটকের বাজেটে সবচেয়ে তাৎপর্যপূর্ণভাবে ওবিসি বি ক্যাটাগরির অধীনে রাজ্যের সমস্ত সরকারি কাজের ক্ষেত্রে মুসলমানদের জন্য চার শতাংশ সংরক্ষণ ঘোষণা করা হয়েছে বিধানসভার ভোটের আগে এই সংরক্ষণে বাতিল করেছিল তৎকালীন বিজেপি সরকার সেটাই ফের চালু করেছে সিদ্ধা বাজেট পেশের পরে ক্ষোভে ফুঁসে উঠেছে বিজেপি কর্ণাটক বিজেপি তরফে এক স্যান্ডেলে সিদ্দারামায় বাজেটকে সরাসরি হালাল বাজেট বলে দেগে দেওয়া হয়েছে कांग्रेस पार्टी ने कर्नाटक में एक मॉडर्न मुस्लिम लीग बजट पास किया है इस मॉडर्न मुस्लिम लीग बजट में कांग्रेस पार्टी इमामों को छह हजार तक बढ़ा रही उनकी सैलरी इसमें वफ को डेढ़ सौ करोड़ रुपए दिए जा रहे हैं। इसमें सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग का पैसा सिर्फ माइनॉरिटी गर्ल्स के लिए दिया जा रहा है इसमें हर तालुक के अंदर पचास लाख रूपए के स्टेट एक्सटेकर के पैसे पे मल्टीपर्पज हॉल सिर्फ माइनॉरिटी फेथ के लिए खोला जा रहा है इसमें हजार करोड़ से ज्यादा का पैसा सिर्फ माइनॉरिटी के बेनिफिट के लिए लगाया जा रहा है इसमें उर्दू स्कूल्स के लिए सौ करोड़ से ज्यादा रुपए खर्च किए जा रहे हैं कल ही कर्नाटक की सरकार ने हुबली रायटर्स का केस वापस लेने की बात करी थी सो द कांग्रेस पार्टी इन कर्नाटका इज रनिंग द गवर्नमेंट एग्जैक्टली सिमिलर टू हाउ मोहम्मद अली जिन्ना रैन द गवर्नमेंट इन पाकिस्तान इट इजिंग बैक द कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज एंड इट इज ओनली एंड ओनली इम्प्लीमेंटिंग स्टेटमेंट पॉलिसीज विच आर इन द इंटरेस्ट ऑफ माइनॉरिटी कम्युनिटीज आज कांग्रेस की कर्नाटक के सरकार के बजट ने यह स्पष्ट कर दिया है कि वो हिंदुओं को और बाकी सब धर्म को सेकेंड ग्रेड सिटीजन ट्रीट करती है और स्पेशल प्रिवलेजेस स्पेशल ट्रीटमेंट सिर्फ मुस्लिम समुदाय को देती है से विवादों में शमा मोहम्मद का बयान राहुल गांधी के तुष्टीकरण को एक्सपोज करता है शमा मोहम्मद ने ये जान के कहा क्योंकि उनको पता है कि जब तक वो तुष्टीकरण की बात नहीं करेंगी राहुल गांधी और उनका वोट बैंक खुश नहीं होगा ये दुनिया जानती है इस्लाम सिक्स सी में आया है और मैथमेटिक्स की बात आर्यभट्ट से लेकर पननी से लेकर भास्कर से लेकर बीसी और फोर्थ सेंचुरी सी तक कर रहे हैं ये सब जानते हैं इससे यही स्पष्ट होता है कि जिस कांग्रेस पार्टी को इस बात से चिड़ थी कि रोहित शर्मा की अगुवाई में भारतीय क्रिकेट टीम ने न्यूजीलैंड को हराया और ऑस्ट्रेलिया को हराया आज वही कांग्रेस पार्टी जो कल इस बात पर शांति जब मोहम्मद शामी के खिलाफ रेडिकल मौलाना बोल रहे थे आज अपने तुष्टीकरण के के वोट को को खुश करने के लिए पीछे से फेक सपोर्ट मोहम्मद देती है और आगे से ये कह रही है कि गणित की जननी इस्लाम से हुई थी इससे यही स्पष्ट होता है कि जो शाहबानों के वक्त में कांग्रेस पार्टी ने रेडिकल मौलानाओं को बैक किया था ना कि शाहबानों को आज कांग्रेस पार्टी तुष्टीकरण की परिकाष्ठा पर पहुंच चुकी है जहां आर्यभट्ट पन्नी और भास्कर जो हमारी भारतीय संस्कृति और सभ्यता के स्कॉलर्स रहे हैं उनका अपमान करके वो सिर्फ और सिर्फ अपने तुष्टीकरण के वोट को खुश कर रही है इसीलिए कांग्रेस पार्टी को हम मॉडर्न मुस्लिम लीग कहते हैं আপনি কি আপনার পছন্দের মোবাইল কিনতে চান কিন্তু খুঁজে পাচ্ছেন না আজ চলে আসুন মধুমিতা মোবাইল ফ্যাশনে এখানে রয়েছে রিয়েলমি স্যামসাং অপো বিভো সহ সব ধরনের নামি দামি মোবাইল আমাদের এখানে ফাইন্যান্সের মধ্য দিয়েও নিতে পারবেন সকল ধরনের মোবাইল যেমন বাজাজ ফাইন্যান্স স্যামসাং ফাইন্যান্স তাছাড়া আমাদের এখানে অত্যাধুনিক যন্ত্রের সাহায্যে মোবাইল এর কাজও করা হয় আমাদের ঠিকানা সোনামুরা পাঞ্জাব ন্যাশনাল ব্যাংক সংলগ্ন যোগাযোগ নাইন এইট ফাইভ ছিক্স ফ'ৰ নাইন টু এইট ফ'ৰ ছিক্স